गाइस क्या हम बारिश का पानी पी सकते हैं? ये सवाल आपके मन में कभी ना कभी तो उठाई होगा। होगा इसका जवाब है गाइस, हाँ हम बारिश का पानी पी सकते हैं। गाइस बारिश का पानी हम पिएंगे पर जब पिएंगे जब वहाँ का एनवायरनमेंट साफ होगा। आप जहाँ पर भी रहते हैं अगर गाइस वहाँ का तो एनवायरनमेंट धुएं वाला है, है वहाँ पर फैक्ट्रीज बहुत ज़्यादा है तो कहीं वहाँ का पानी अब अवॉइड करें पीना। बारिश का हाथों में गिरा तो वो पानी पिए, जमीन से उठाया हुआ पानी ना पिए गाइस। गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो जरूर आए लाइक शेयर